कैटी, आपका एक अर्जेंट कॉल आया है, कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिएगा। कैटी, आपका फ़ोन की घंटी बज रही है, अपना फ़ोन उठा लीजिएगा। कैटी, कैटी फ़ोन उठाएं। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल इम्पॉइंट टीवी। आज मैं लेकर आया था कैटी नाम की रिंगटोन। कैटी, आपको रिंगटोन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अगर आप भी कैटी नाम की रिंगटोन की तरह अपना नाम का रिंगटोन चाहते हैं तो बताइएगा। कैटी के स्पेलिंग आपको रिवाइज करके सुनाते हैं, KATTY, कैटी। तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं नेम पॉइंट टीवी को।